सो दोस्तों अभी मैं जा रहा था यहाँ से अपने घर से आने की तरफ, और ये मैं रास्ते में पहुँचा हूँ अभी। इस जगह का नाम एक्चुअली यहाँ पे गुगरा बोलते हैं नीचे के लिए। तो मैं दिखाता हूँ आपको यहाँ से, आपको अमेजिंग व्यू। गाइस 3 वाटरफॉल है बिल्कुल सामने मेरे। नंबर 1 ये वाला वाटरफॉल जो कि काफ़ी ज़्यादा फ्लो में है और थोड़ा सा मड़ी है। उसके बाद सामने देखेंगे आप ये वाला वाटरफॉल। सी मानसून है आजकल और कितना खूबसूरत लग रही है तीनों वाटरफॉल। और ये तीसरा, सी गाइस एक ही फ्रेम में तीनों। और अभी मैं जा रहा हूँ आने की तरफ।